अगर दोस्तों आपने अपने सैमसंग मोबाइल को फैक्ट्री सेट किया है और फैक्ट्री सेट करने के बाद में आपके सैमसंग मोबाइल में एफआरपी गूगल अकाउंट आ गया है और आप अनलॉक नहीं कर पा रहे हो, तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ सैमसंग के किसी भी मोबाइल फ़ोन की एफआरपी को कैसे अनलॉक करते हैं, कैसे बाईपास करते हैं। दोस्तों वीडियो को ध्यान से देखें, वीडियो को थोड़ा भी स्किप ना करें। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको चेक करा देता हूँ, हमारे फ़ोन में दोस्तों गूगल अकाउंट लगा हुआ है। सबसे पहले मैं आपको चेक करा देता हूँ, तो वीडियो को ध्यान से देखें। दोस्तों आज की इस वीडियो में जो मेथड मैं आपको बताने वाला हूँ दोस्तों, उस मेथड की मदद से आप अपने सैमसंग के किसी भी मोबाइल फ़ोन की एफआरपी को घर बैठे बिल्कुल फ्री में अनलॉक कर सकते हो। आपको क्या करना है, कैसे करना है, सब कुछ मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ, तो वीडियो को ध्यान से देखें, वीडियो को थोड़ा भी स्किप ना करें। अब दोस्तों सिंपल से आपको इस पर क्लिक कर देना है। दोस्तों अभी देख लीजिए, वेरीफाई वेरीफाई योर अकाउंट। दोस्तों हमारे यहाँ पे, हमारे फ़ोन में यहाँ पे गूगल अकाउंट लगा हुआ है, ये आप देख लीजिए। ठीक है। अगर दोस्तों आपके सैमसंग मोबाइल में भी इस तरीके से गूगल अकाउंट लगा हुआ है और आप अनलॉक नहीं कर पा रहे हो, तो दोस्तों आपको क्या करना है मैं आपको बताता हूँ। अगर दोस्तों आपके फ़ोन में भी इस तरीके से गूगल अकाउंट लगा हुआ है, तो आपको क्या करना है, आपको सिंपल से बैक आ जाना है। और बैक आने के बाद में आपको यहाँ पे वॉल्यूम अप और वॉल्यूम डाउन, इन दोनों बटन को एक साथ दबाना है। वॉल्यूम अप और वॉल्यूम डाउन, दोस्तों इन दोनों बटनों को आपको एक साथ दबा के रखना है। दोस्तों यहाँ पे आपको फिर से वॉल्यूम अप और वॉल्यूम डाउन, इन दोनों बटन को आपको एक साथ दबा के रखना है। और जब दोस्तों आपका टॉकबैक ऑन हो जाए, फिर आपको क्या करना है, आपको यहाँ पे उल्टा एल बनाना है। दोस्तों हमारे यहाँ पे टॉकबैक जो है यहाँ पे वो वर्क नहीं कर रहा है, टॉकबैक नॉट वर्किंग। दोस्तों हमारे यहाँ पे टॉकबैक वर्क नहीं कर रहा है। दोस्तों हमारे जो टॉकबैक है यहाँ पे वो वर्क नहीं कर रहा है। तो अगर दोस्तों आपको भी टॉकबैक वर्क नहीं कर रहा है, तो आपको क्या करना है, आपको वॉल्यूम अप और वॉल्यूम डाउन, इन दोनों बटन को एक साथ प्रेस करके और अपने टॉकबैक को यहाँ पे ऑफ कर लेना है। और उसके बाद में आपको क्या करना है, उसके बाद दोस्तों आपको सिंपल से स्टार्ट पे क्लिक कर देना है। एग्री, एग्री, फिर इस पर क्लिक करें, फिर एग्री, फिर आपको ऐड नेटवर्क क्लिक करना है, फिर सेटिंग क्लिक करें। उसके बाद में आपको नीचे आना है और रिसेट टू डिफ़ॉल्ट सेटिंग क्लिक करना है। फिर रिसेट कीबोर्ड सेटिंग, इसको रिसेट कर देना है। इस पर क्लिक करके इसको भी एरेस कर देना है। इसके बाद में आपको इस पर क्लिक करना है, फिर आपको ऊपर जाना है, फिर लैंग्वेज पे आना है, थ्री डॉट पे क्लिक करना है, चेक फॉर अपडेट्स, फिर इस तीर के निशान पे क्लिक करें। उसके बाद में मैनेज इनपुट लैंग्वेज पे क्लिक करें, फिर आपको नीचे आना है। आपको दोस्तों थोड़ा सा और नीचे आना है। ठीक है, आपको इसको इस पर क्लिक करके इसको डाउनलोड कर लेना है। और दोस्तों इसको भी आपको डाउनलोड कर लेना है। फिर आपको क्या करना है, ऊपर जाना है, इसको ऑफ करना है। और दोस्तों जो आपने दोनों लैंग्वेज डाउनलोड की है, आपको इन दोनों लैंग्वेज को ऑन कर देना है। उसके बाद में आपको इसको भी ऑन कर देना है और यूएस को भी ऑन कर देना है। उसके बाद में आपको बैक आना है। और बैक आने के बाद में आपको क्या करना है, आपको अपने इमरजेंसी में जाना है और यहाँ पे आपको डायल करना है *555#*1924000#। आपको दोस्तों यहाँ पे इस कोड को डायल करना है। इस कोड को दोस्तों आप अच्छे देख लीजिए। ठीक है, इस कोड को मैं आपको अच्छे दिखा देता हूँ, आप इस कोड को अच्छे से देख लीजिए। आपको यहाँ पे डायल करना है *555#338888*1924000#। ठीक है, तो दोस्तों आप इस कोड को अच्छे देख लीजिए। और इस कोड को यहाँ पे डायल करने के बाद में आपको सिंपल से इस पर क्लिक कर देना है। फिर आपको क्या करना है, फिर आपको बैक आना है और फिर आपको स्टार्ट पर क्लिक करना है, फिर एग्री, फिर एग्री, फिर इस पर क्लिक करें, फिर एग्री, फिर नेक्स्ट। तो दोस्तों अब आपको क्या करना है, अब आपको डोंट कॉपी पे क्लिक करना है।
फिर स्किप, फिर स्किप, फिर इस पे क्लिक करें, फिर स्किप। दोस्तों मैं यहाँ पे वीडियो स्पीड फास्ट कर देता हूँ, तो वीडियो को ध्यान से देखते रहे। तो दोस्तों अभी देख लीजिए हमारे फ़ोन में जो FRP लॉक था वो अनलॉक हो चुका है, बाईपास हो चुका है। ठीक है, ये आप देख लीजिए। तो अगर दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।